एबे आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। सूचना अनुसार राज्य में पुणी प्रबल वर्षा संभावना 10 जिला को चेतावनी। तेबे आग को केउं अंचल को केते प्रतिशत वर्षा हेब केउं अंचल को यार प्रभाव अधिकरू अधिक मात्रा रहिबो ता नहीं संपूर्ण अपडेट जानिबा केमतु ता पूर्व वीडियो गुटे लाइक करंतु सांगसाथी मानक सहित अधिकरू अधिक मात्रा शेयर करंतु। आपण माने जदि आम चैनल रे प्रथम थर पई वीडियो देखुथांती ताले एबे सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करी रखंतु जहा द्वारा जेबे भी जे कोनोसी पाणीपागर लेटेस्ट अपडेट आपण माने सर्वप्रथम आम चैनल रे पाई परिबे। ताहाले लेट न करी चलंतु खबर उपर नजर पकाइबा। तेबे सूचना अनुसार वर्तमान समग्र राज्य उपर कोनोसी निर्दिष्ट पाणीपाग नियामक नथिले सुधा पागरे परिवर्तन घटिछि। एबे धीरे धीरे ठंडा कमिबारे लागिछि। कटकरे मध्यम धरणर कुहुड़ी देखिबाकू मिलिथिबा बेले भवानीपाटनारे घन कुहुड़ी देखिबाकू मिलिथिला। तेबे गत 24 घंटा मध्य देवगढ़ जिलार सर्वाधिक वर्षा रेकर्ड करा जायछि। एठारे 27.2 मिमी वर्षा रेकर्ड करा जायछि। सेहीपरि आसंता काली अर्थात फेब्रुआरी 14 तारिख रे केवल झारसुगुड़ा जिला पई वर्षार अलर्ट रहिछि। ଏହା ପରେ 15 ଓ 16 ତାରିଖରେ ବିଜୁଳି ଘଡ଼ଘଡ଼ି ସହ ସମ୍ବଲପୁର, ସୁନ୍ଦରଗଡ଼, କେନ୍ଦୁଝର, ଢେଙ୍କାନାଳ, ଯାଜପୁର, ଭଦ୍ରକ, ବଲାଙ୍ଗୀର, ସମ୍ବଲପୁର, ସୋନପୁର, ବରଗଡ଼, ବୌଦ୍ଧ ଆଦି ଜିଲ୍ଲାର ମଧ୍ୟମ ଧରଣର ବର୍ଷା ହେବା ନେଇ ପୂର୍ବାନୁମାନ କରିଛି ଆଞ୍ଚଳିକ ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ। ବାକି ଜିଲ୍ଲାରେ କୌଣସି ବର୍ଷାର ସମ୍ଭାବନା ନାହିଁ। ଏହି ସବୁ ଜିଲ୍ଲାରେ ପାଗ ଥଣ୍ଡା ଓ ଶୁଖିଲା ରହିବ। ତେବେ ଜାତୀୟ ପାଣିପାଗ ସୂଚନା ମୁତାବକ ପଶ୍ଚିମବଙ୍ଗର ସମୁଦ୍ର ଏବେ ଅଶାନ୍ତ ରହିଛି, ଯାହାର ପ୍ରଭାବ ଓଡ଼ିଶା ଉପରେ ପଡ଼ିଛି। ଏଠାରେ ସରସ୍ୱତୀ ପୂଜା ବର୍ଷା ଭିଜିବା ସମ୍ଭାବନା ଦେଖାଦେଇଛି। तेबे आपण माने वर्तमान भिडियोटी को केउं जिल्लारू देखुछन्ते एवं आपणक जिल्लार पाग किपरि अछि ता कमेंट माध्यम रे हमकु जणांतु। जय जगन्नाथ।